लाला कर्मचंद दरोगा जेल का प्रसंग। मंगल भवन अमंगल हारी, श्री राम मुलख प्रभु जी जग सुखकारी। तीर्थ बना उनका आवास, प्रभु कृपा का वहां था वास। भक्त निरंतर चल कर आते, दर्शन प्रभु के करके जाते। कर्म चंद एक भक्त भी आता, जेल दरोगा जो विख्याता। ध्यान समाधि को वहां देख, उस मन भई जिज्ञास विशेष। साध संगत उस बहुत ही कीनी, ऐसी कृपा ना कहीं चीनी। ऐसी कृपा कहाँ मिले, जो प्रभु से होए। कृपा दृष्टि जिस पे पड़े, लहे समाधि सोए। हमरे वास चलो प्रभु साई, चरण धरो हमरे घर माही। कई बार उस विनती कीनी, प्रभु जी टाल सदा ही दीनी। फिर भी उसने धीर ना त्यागी, प्रभु के मन दया तब लागी। कहा चलें हम अवसर पाए, ध्यान करो प्रभु का चित लाए। सुनकर प्रभु जी की उस वाणी, मन में धीरज उसने आनी। एक भक्त वहां और भी आता, ध्यान की मस्ती में रंग राता। बैंक में था वह एक अधिकारी, और भक्त भी वह संस्कारी। उसकी भक्ति को जब देखा, कर्म चंद ने मन ही उल्लेखा। मन ही की न विचार उस, करूं मैं इसका संग। ज्ञान मिले मुझको जरा, किमि चढ़ा प्रभु रंग। ऐसा मन में धार कर, पकड़ भक्त का हाथ। आओ मित्र हम चलें, कह कर लेना साथ। दरोगा की पदवी भारी, वहां खड़ी थी उसकी सवारी। गाड़ी में दोनों चढ़ पाए, कोचवान ने अश्व चलाए। बातें करते थे वे जाते, प्रभु की शक्ति के गुण गाते। मील डेढ़ जब बाट विहाई, दरोगा को सुध तब आई। तुरत गाड़ी को उस रुकवाया, और भक्त को वहीं उतराया। जागृत भया भक्त मन खेद, जाना जिसका प्रभु जी भेद। दूर बहुत मुझको ले आया, आधे मार्ग में उतराया।
बड़प्पन का इसको अभिमान। इसने किया ना मेरा मान, अपने कारण मुझको लाया, भया स्वार्थ सिद्ध उतराया, भक्त के मन में उपजा रोष, कपूर भया उसका संतोष। काम क्रोध मद लोभ जो बड़े हैं भारी चोर, योगी का भी धन लुटे, बढ़े जो उसकी ओर। क्रोध भक्त के मन जब आया, अंत स्तेज तभी धुंधलाया, हृदाकाश उसका विचलाया, वृहदाकाश भी तब क्षुभ धाया, हाहाकार नभ में था भारी, देख प्रभु निज शक्ति संहारी, चलकर प्रभु पास वह आया, मुख उसका था कुछ कुमलाया, उसका वदन भया बिन ओज, वस्तु गुमी जिमि रहा हो खोज, देख अवस्था उसकी ऐसी, मणिहीन हो सर्प की जैसी, कीना प्रश्न मुलख महाराज, क्यों दुखी यह सज्जन आज। निज मुख से तब नाथ जी कहन लगे सुन तात, मन ही मन का है रिपु संशय की ना बात। इसी भक्त से पूछ कर जानो इसका हाल, जीव मीन को फांदने भ्रांत रचे मन जाल। रहस्य भरी प्रभु जी की वाणी, उत्सुकता उसने उकसानी, मुलख जी पूछा तब उस ताही, अपना हाल कहो हम पाही। तभी भक्त ने बात बताई, दरोगा की करतूत जताई, कृतघ्नता की ऐसी रीत, अहंकारी मैं हो मम मीत, संग घमंडी का ना करिए, विषधर पर ना पांव को धरिए, धन की मस्ती वा अधिकार, करते जीव की बुद्ध खवार। प्रभु की संगत में नित आवे, फिर भी मद ना उसका जावे, रंग माया का पुख्ता भाई, होती उसकी कठिन कटाई। बोलना संग फिर मैं करूं, अभिमानी कामीत, अपनी इज्जत से सखा, होत ना किसको प्रीत। इस विदवीति बताय कर, माथ प्रभु को टेक, निज घर को वह चल दिया, शांत ना मन था नेक। प्रभु से विनय मुलख तब कीनी,
नाथ अनोखी बात यह चीनी। मन इसका है भया दुखारी, दरोगा की गलती सारी। इसका ध्यान भया जो लुप्त, कौन कर्म जो इसका गुप्त। प्रभु जी मुख से तब फरमाया, राजा जी तुम भेद न पाया। दरोगा की तो बात है और, यह तो योग करे इस ठौर। इसके कर्मन के हम वाली, गति इसकी है प्रभु संभाली। इसके मन उपजा जब रोष, उठी अंधेरी मन में जोश। गाड़ी उसकी उलट ही जाती, दुख जनों को वह पहुंचाती। उसका लगता किसको दोष, उसे जहां उपजा वह रोष। उसी रोष के कारणे पाप जो होत महत। भक्त भोगता नरक को, क्यों योग करे दुर्गत। अवस्था ऐसी देख कर, प्रभु ना लाई देर। ध्यान भक्त का लोप कर, दूर किया अंधेर। ऐसा योग व्यर्थ हो जावे, जनता को जो कष्ट पहुंचावे। योगी क्या जो समता त्यागे, योगी क्या जो मोह में पागे। योगी क्या जो रोष में आवे, योगी क्या जो होश दुरावे। योगी क्या जो धारे काम, योगी क्या जो चाहे नाम। योगी क्यों लोभ वश होवे, मन विषयों में क्यों वह खोवे। क्षमाशील मैं योगी मानूं, दयावान को योगी मानूं। प्रभु भक्ति में लाए जो चित्त, उत्तम योगी वह मम मित। इस घटना से धारो सीख, आत्म संयम योग परीख। आत्म संयमी नर बने, करे प्रभु से प्रीत। देव प्रिय हो नर वही, होए जगत में जीत। मुलख राज मन भया संतोष, जाना उसने रोष का दोष। कृपा प्रभु की मुलख पे भारी, जग में उस समना अधिकारी। प्रभु चरणी जिस जीवन अर्पा, रिश्ता नाता सकल समर्पा। प्रभु माता प्रभु पिता हमारे, मित्र बंधु नाते सारे। धन दौलत व विद्या भारी, सब कुछ यह कृपा तुम्हारी। ऐसा जिसने था व्रत धारा,
उसका पा सके को पारा। सुनकर प्रभु का दिव्य उपदेश ग्रहण किया मन में आदेश। प्रभु चरणी फिर शीश झुकाया बैठ प्रभु मूरत मन लाया। प्रभु की मूरत जो भजे त्याग सकल संकल्प भव बंधन उस मुलख को व्याप सके ना अल्प। मुलख राज सा मुलख में मानुख मिले ना मूल। मन मंथन कर जिन किए भव बंधन निर्मूल। उधर दारोगा की भी भक्ति सुनकर प्रभु की सारी शक्ति। नित्य उन्नत वह होने लागी प्रभु में वृत्ति भई अनुरागी। आकर हर दिन प्रभु के पास कहे प्रभो पुरवो मम आस। धारो चरण हमरे आवास बख्शिए मुझे भक्ति विश्वास। एक दिन प्रभु जी ने मन आनी उसकी बात कृपा कर मानी। लेकर सभी भक्तों को साथ पहुँचे उसके घर में नाथ। स्वागत हित उस नयन बिछाए प्रीति भाव प्रभु मन भाए। भक्ति भाव जब भक्त दिखावे प्रभु के मन वह क्यों ना भावे। सदा प्रीत की रीत को प्रभु निभावे आप। प्रेम भक्ति जिस मन बसे दूर करें संताप। व्यासासन पर प्रभु विराजे संगत में बहुजन आसाजे। दिव्य रूप प्रभु जी का देख परस्पर करते सभी उल्लेख। यह तो दिव्य पुरुष है कोई गुरु रूप में ईश्वर होई। इनके दर्शन मातर से ही ताप नशे मानस के सब ही। हृदय में सद्भाव ये माखें इनके चरणों पर सिर राखें। ऐसे भाव सभी मन माही की कृपा प्रभु जनता ताही। मुखार विंद निज नाथ जी खोल अमृतमय प्रभु बोले बोल। अमृत वाणी बोल कर की ना जन संबोध। भूल गए जिस ज्ञान को सब न कराया बोध। श्री प्रभु राम लाल जी की जय। शरणम श्री सद्गुरुदेव जी की जय। शरणम